रिक्शा वाला निरहुआ रिक्शा वाला। पापा काली मर्दवा तुमसे गाड़ी लाला लेकिन मल्ला ना तू। अरे सालो देखा पेट्रोल इतना महंगा है, आसमान छुड़े तुम सब गाड़ी भागल जाता है। आगे आइए मिलाई कहाँ जाए है मिलावा थी रुका। हेलो हाँ भैया। हाँ भैया कहाँ पहुँचने? अरे हमने आई गली नहरिया पे, कैसे आई रास्ता? बाएं तरफ पुलिया की तरफ से आवे, ओकरे अगवा थी ताड़ी के दुकान है, वही ओकरे अगवा आवे। हम अपने लड़कों को भेजे थे मंगरू की। अच्छा भैया ठीक है। ठीक भैया एक बात है। अरे फिर मैं आगे कहाँ जा रहा था चला चलावा मर्दवा तुम की तेज चलावा थी अरे हम रहना दूर हो असली ना भाई सब गांव में बहुत तेज धूप होती है, करिया भी जात सारे की बचाई के लड़की देख रही है। यहीं यहीं रोकता है, यहीं रोकता हूँ। और भैया ठीक है? आओ भैया ठीक है। और ठीक है, ठीक है। बैठा बैठा भैया बैठा। जा रहा हूँ भैया। अरे भैया बैठा बैठा। वही आया लाला बच्चा। हाँ यार उन्होंने आपका कही है ना। बैठा बैठा भैया। आपको बैठना? बैठा बैठा। बाबूजी बैठा। और भैया लोगन ठीक है ना? राम भैया अपना बाबा ठीक ठाक है? हाँ ठीक है बाबा। घर के स्थिति सही है? अरे ठीक बा, ये थोड़ा लॉकडाउन लग गया लाल। हाँ लॉकडाउन में तो सब परेशान है कहता है। तो जनता है चौराहे के बगल के घर है, निकलने उकलने बड़ा वही हमारा की बकरी आज बीमार हुई गई, बहुत दिक्कत हुई है, झेले पड़ी है। हाँ तो भैया सुनिए बड़ी दिक्कत बहुत दिक्कत हुई है लाल, का बताइए एकदम समस्या हुई है लाल। एकटे हमरो पड़ा हुआ बहुत बीमार हो गया। अच्छा भैया। हाँ लेकिन अब का बताई कैसे जुगाड़ उगाड़ लेके डॉक्टर के बुलौली है। हाँ चला का कहिए भगवान के दे लाल, यहाँ लॉकडाउन मोदियो रहने लगा रहने भाई कौन सही है हाल लगाऊंगा, नहीं तो भाई जनता भी परेशान हो जाता है कि नहीं। हाँ भैया और बाबू मंगरू, ए बाबू मंगरू। हाँ बाबूजी बोला। पनिया ने लावे थोड़े पियाओ मां। और बाबू ठीक है सब कुछ? हाँ और भैया बाबू ठीक है पापा। मंगरू, ए मंगरू बाबू, मंगरू बाबू पनिया ने लाइने रखे पनियो लावे तरकी भैया तो बर्फिया खाए खा लाओ लाओ थोड़ा पेप्सियो ला दी हैं। अरे पहले पानी पिए अरे पेप्सिया में। और मुकेश भाई और बढ़िया है। आम कोनो दिक्कत ना भाई ले? नहीं कौनो दिक्कत ना, आपसे बातचीत तो हमार बराबर होती रहा है। हाँ तो है। हाँ हम काली भैया जोन बतौले हैं सही है, बतौले हुई हैं। और हो भैया ठीक है भैया। उदास बड़ा है यार, कुछ दिक्कत ये कहा तुम? नहीं भैया कौन दिक्कत? अरे यार उदास न हो। अरे भाई घर में है यार। दिक्कत का उन्हों ना हुआ, पड़ा हुआ मर गया है ना, तब बड़ा परेशान हो गया ना बेचारा। अच्छा यह बात। हाँ उयो हमारे से। हाँ अच्छा नहीं आइला रोहिन दवाई के ललका। सब धैले रहा 4-5 सारा उड़ के वही पड़वा ऊपर गिर गया। अच्छा हाँ अरे भैया लोग पनिया पिए पानी पी लो। नहीं पी रहा हो सौरभ? हाँ पापा पीला पनिया। ए जी तूने पीला ला। मनो बाबू पियाओ पनिया। लाओ ड्राइवर थे? ड्राइवर था। ले पनिया वाला इसे गिलास और ले लिया हुआ है। ले हमें दे जा पनिया। यहाँ देख लो। दे भैया पनिया। सब है ठीक है। बस भैया पी भैया। बाबू पीला गर्मी टाइम में मरदवा पानी वानी पिया बराबर ना दुआ है कि चल के ग्लूकोज टंगवाओ कर जाए 4 बोतल। इतना काफी पड़ती है, घर से बाहर निकले मन ना कहा था एकदम का कही जाए बोली। भैया ले चलिए बुलावे। मंगवा थी। ए मंगरू मंगरू करे भोसड़ी वाले कहा सुनते ना रे। अरे काहे लड़कों का क्या हो जाता हो हमारे साथ? अरे कर वो चलिए जब से बिया हो गेला ना तब से उहे मेहरुआ लगा उहे एकदम घी लगा घुसल डाला घर में। लड़के हैं ना, लड़के के ऐसा तो कुल लड़के करते हैं। देख तैयार भइनी कि ना उन्हें जल्दी बताओ
तैयार बहनी ना है। ये जमाना में भैया जानला अरे बियाह होए जमाना लड़के ना रहबे सारे क्या नहीं अपने मन का हो जाते हैं। हाँ। पहले के जमाना में बाबूजी तैयार नहीं थे। तैयार है ना? चलो ठीक है, अच्छा बुलाओ। भाई कुछ सामान ले जा। भाई को लटावा और हटावा यहाँ से। बाबू कमला वमला पसंद मंगवाई कुछ? ना ही भैया रहा में कमल पसंद चलो अच्छा। है ले जा बाबू अपन अंदर रखे। बीड़ी उड़ी के ना मिली। बीड़ी बाबू मेरे काम ना मिला। हाँ, का गांजा बनवाई? गांजा ना गांजा ज्यादा नशा करेगा। अच्छा और क्या यार जवा अच्छा। गांजा पाउडर ले लिया दिक्कत पड़ेगी भैया। अरे बाबू कुछ करा और पीना है। लड़कवा पढ़ ले बाय दो दिन गोसाई वाले पढ़ौली तो तनकी पढ़त तेज ता जोई गेला तो भेज दली वैदिक में। अच्छा। फिर लगा हम काली ला तंगी पैसा खर्च गई कहना पापा तनी जे बजरंगवा में डला था तो बजरंगवा में डला दे तो जानता है वहां बड़माई घर के लड़के पढ़े ने कुल और कहीं ना लड़के के साथ रह के गांजा भांग दारू सारू पिए लगल ना। फिर बदम सुधरल उधरल बाटन पढ़ाई वढ़ाई छोड़ले बाटन मनरेगा करत। हां 213 रुपया पाव है रोज। हां अगर आपसे कुछ पूछा तो आप पूछने लड़कों से। बाबू मना लगन करेगा और गाँव में। हाँ ये नरेगा कही था ये भांग पिया तारी अब छोड़ देनी थी चला ठीक है, दरुआ रुआ नहीं पी है, गजवा हाँ, ये पी है एकदम तो छोड़ ठीक दे। है, दरुआ नहीं पी है, गजवा पी है तो कोई दिक्कत ना है। हाँ इनको छोड़ देनी एकदम। कुल छोड़ देना अच्छा है। हाँ अब नरेगा मन से काम करे 213 रुपये बहुत है मालूम है। वो तो देखा था मऊ कही के इतना बड़ा घर बनौले बाकी हाँ वो तो सही है। नरेगा में मऊ करेगा। ए भैया तनी बला तो बड़ा विलम्ब होता हो। चला बला बढ़िया सा है भाई। मंगरू ए मंगरू हाँ बाबूजी। ब्याह गाँव सबसे ठीक बाबूजी यह काम हम ठीक है नरेगा के 213 रुपया मिला बहुत मिला। फर्स्ट क्लास एकदम रिंग रिंग करा। फर्स्ट क्लास 213 रुपया मिल जाला। न ज्यादा मेहनत करे न कुछ। हाँ अपन टाइम से जा अपने घरे द्वार घर का अपन खेतों किसानी देख लिया वहीं कुल काम हो जाला बाबू। हां खारा घर हूं रह जाए ना हाँ। आराम से। वही कुल बात है। मगरुआ सारे जल्दी लिया कर। बैठा जा तरीके में। लड़की लड़का के एक तरफ बैठा हो। बैठा जा बैठा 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 मैंने बैठा मैंने बैठा। हाँ भाई जा यह बटन बाबू देख लिया। देख लिया बाबू लड़की है सामने है। हाँ आज जोन पूछा आंचे खोल पूछ लिया। पापा लड़की तो सही लगी थी। सही वो देख देंगे आते हैं देख ला सुन भी पहले कौन बतिया दिया है। ना ही मंगवा ऐसा दोनों बात ना है। अरे सुन ली है हम। अरे ना ही बाबू ऐसे अफवाह उड़ाया देना लड़की वो लगता कैसे है। पिलाया लोग बात अरे ना ही ऐसा कौनो ना है? ऐसा कुछ ना परेशान ना रहा। अच्छा जाने ला कि दार पटीदार कैसे कौन हां ठीक है एक बार उन्होंने पूछ ला। आप ले जा वहीं किनारे जा पूछ ले तुम्हें पसंद है? हाँ, पसंद हो है लेकिन ये बतिया क्लियर कहला। आपस में पसंदी पसंदा हो गया। अब तो लड़की लड़का जा बात कर ले अपन। जा बाबू देख लिया बतिया चलो लिया। अपन हाँ भाई बाद में ई ना हो कि मतलब हाँ। पापा ले जा फंसा देना और जो ना भैया ले जा फंसा देना। ठीक है अपन लड़की लड़का अपने ऊपर फैसला कर ले। जा अपन देख ले बतिया ले कैसे कहा है जा। हमें तो पसंद हो। हम तुम्हें पसंद है कि ना? हां तुम्हें मैं पसंद है। बहुत बतिया होते हम लोग कि ना? पहले 4 दिन से बतिया का जब से तार फोटो देख ली तब से ना बतिया एकदम। हमारे पापा स्तन की बचा के रहा बहुत बड़ा छिन रहा है। एक्चुअली हाँ मतलब काव लेन देन में काव कैसे काव रही। लेन देन में का बताइए युग जमाना जनता है यार। अब लड़को देखा थे ठीक ठाक कमाते है भाई। नाहिद बाबू बोके साफ साफ बता दिया जौन तुम्हें चाहिए। हाँ भैया, आधे में इतनी बेर का मुरकल सही है। नहीं सही ठीक है हाँ 1.5 लाख रुपया तिलक चढ़ा दिया चैन दे दिया अंगूठी 550 से बुलेट दे दिए। अरे बाबू तो लड़कों इंजीनियर थोड़ो है कि तुम्हारा जौन हम बुलेट 500 सीसी दे दे। अरे बाबू हिसाब से देखा लड़किया उतना गुनता ना है ठीक ठाक कमात है। अरे एक तो वजह अकेला ना है, लड़कवा मतलब ओकरे ना 10 बीघा खेतो है यो तो सोचा। अरे वो तो सही है लेकिन देखा था मतलब
गरीब आदमी है, थोड़ा हिसाब से जाइए लो ना। जाइए बाहर बिटिया राज करिए, परेशान नहीं रहा। भगत हमरे बिटिया के अंदर में बहुत गुण है, यो देख लिया। तुम्हारे घर जाई ना तीजा एकदम नाव करी। चार चार चांद लग जाई। तबे तो कहा थे तो थोड़ा हुआ अपन मतलब हिसाब से बात कहला भाई, अब इतना न सता था गरीबे की मतलब टूट जाए। अब जुग जगवाना देख के अपन समझ के दे दिया, हमार तो भैया फरमाइशी आई है बा। वो तो बात सही है, नाही लेकिन वही में थोड़ा अपन हिसाब से थोड़ा अपन नरम हो मतलब- जाए, अपन वही नरम गरम हो आप जाए, बताओ बियाह मतलब। तराम हो जाए। देखा हुआ तो अकेला है ना कि कुल नहीं उठा के दे उठाए, 3 ठे बिटिया है, ठीक। कुल मिला जुला के देखा हम आपन बजट बता देते, 2 लाख रुपया नगद, ठीक। हाँ। एक बुलेट गाड़ी 450 सीसी, ठीक। बाकी फल फूल अलग से, और मतलब आप भाई चैन ना दे पाए, चैन ना दे पाए। ऐसा नहीं कर, बुलेट वाला बिटिया बताया तो चैन में बढ़ाया था। ठीक है, तो अपाची कह देते ही और बुलेटवा ना देते, चैनो दे दे आपके, यो आप बतिया सही मंजूर है, कर ले। पूछ ले लड़के के बाप से तरी। पूछ लिया। पूछ लिया। कहा भैया क्या कहा थे यार? ले ला हो, अब बच्चे मिलती है, बच्चियाँ ठीक चैनो है, मिल जाएगी। हाँ। हाँ चलो वो बहुत महंग बा। बुलेटवा से कमाई पी। ये बसिया सहाय तो लड़का जमी कुछ चना पहले रही। चलो नाम मौसम है। चला भैया। चलो ठीक है तो। फिर तब ठीक है, अपन मतलब अब ऐसे ज्यादा फिर मांग जांग नहीं करी है, क्योंकि 2-3 लड़की और हैं। नहीं नहीं बस जवान हो गए हो ये गया। छोटा लड़का बा काला बियाह का छुटकी बिट किया थे। कहा तो यो रिश्ता उसका पक्का करवाई। अरे मर्दवा हो इनका वही पहले इनका होगा क्या फिर? देख रहा लड़का यो हाल है। अरे यार तो वह बात कैला यार, बड़ा लछिया आयल है। अरे यार अबुआ है यार, तनकी बतिया के अरे बताया ये मतलब। बातचीत होई है भाई, अरे चला ये लछिया लड़का यो लछिया है छोटको लड़का है। अरे पहले अरे हुआ एक था। देखा इतना गोड़ फैला अच्छा लगे, अठौरी होवे जा, हां ठीक हो जाता भैया। फिर ओकरे बाद भी जैसन भी देख के अपन अठी और फिर कह उठी। ठीक भैया एकदम। अब आई बाबू बैठा भैया। और बाबू लड़के देखला बोला। हाँ पापा बढ़िया है लड़कियाँ, ठीक रहा ना? एकदम ललंटा बच्चा भी देखना है। बढ़िया लदिया भी सब ठीक है, मतलब कोनो दिक्कत उक्कत हो या मैं नहीं संकोचा हाँ नहीं। भैया मुझे बढ़िया है। एकदम बढ़िया। तब भैया आप चलिए परमिशन ले जाए। हाँ भैया लोगन के धुआ था लेना आप लोग। वो 1 बीघा खतवा बेचली ने, हैं? आप पूरा खरीदे एक नया। अच्छा तब तो बहुत बढ़िया कहीं और का ना धूप हो तो कैसे चल जाए जानता है। गर्मी बहुत है। हाँ चला के चला भैया, चला ठीक है, चला चला भैया चला। ठीक। ड्राइवर बा भैया हाँ ठीक है। ये लिया।